एक बार की बात है, एक कुत्ते को रास्ते में एक हड्डी मिली। वो बहुत खुश हुआ और उसे मुंह में दबाकर पुल पार करने लगा। पुल के नीचे पानी में उसने अपनी ही परछाई देखी और सोचा, ये दूसरा कुत्ता है जिसके पास भी हड्डी है। अगर मैं उसकी हड्डी भी ले लूं तो 2 हड्डियां हो जाएंगी। उसने उस पर भौंकने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही उसने मुंह खोला, उसकी हड्डी पानी में गिर गई। अब उसके पास कुछ नहीं बचा। कुत्ता पछताने लगा, काश मैं इतना लालची न हो